अस्सलाम वालेकुम। ये गाड़ी है मित्सुबिशी 2022 मॉडल है। मित्सुबिशी फोसो कैंटर यूरो 5। तो ये ना गाड़ी मिशन कर रही थी, तो ये है ना 2 नंबर इंजेक्टर की वायर हिलाते थे तो जो ना मिशन सही हो जाती थी। तो इसमें थोड़ा कचरा है, अभी स्प्रे मार के देखते हैं। अभी इसको स्प्रे मारा है, वॉश करके ना हवा मार के इंशाल्लाह लगाएंगे तो ये सही हो जाएगी। ये हो गया ना, कोई दिक्कत नहीं है, सब सही हो गया।